गुड इवनिंग फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लक्ष्य चैनल। एक बार फिर से आपका लक्ष्य चैनल में स्वागत है। मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्त परीक्षित ठाकुर। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि रेडमी 5A फ़ोन में आप कैसे अलार्म सेट कर सकते हो। कैसे आप अलार्म सेट करेंगे, हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। तो सबसे पहले आप देखेंगे कि टूल्स है हमारे पास, क्लॉक्स का ये ऑप्शन जो आप दिख रहा है तीसरे नंबर पर, इस पर क्लिक कर देंगे। आपके पास टॉप ऊपर लिखा आएगा अलार्म क्लॉक, स्टॉप वॉच, टाइमर। फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें सारे ऑप्शन दिए हैं, कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। इससे पहले हम अपना काम शुरू करें, अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं, सुन रहे हैं, तो सबसे पहले वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ शेयर करना और सब्सक्राइब करना चैनल को बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू सेट एन अलार्म इन रेडमी 5E फ़ोन। तो वीडियो शुरू करते हैं। जैसे कि हमारे पास अलार्म में दिया है, मेरे पास यहाँ 3 ऑप्शन दिख रहे हैं। सबसे पहले मैं पहले वाली ऑप्शन पे ही क्लिक करता हूँ। इसमें हमारे पास सारे ऑप्शन दिए हैं और पहला है रिपीट। मैं अलार्म को रिपीट करना चाहता हूँ वंस डेली, मंडे टू फ्राइडे, या फिर कस्टम में आपके पास क्या रहेगा कि आप किस किस दिन रखना चाहते हो। सपोज़ मैं मंडे को रखना चाहता हूँ, फिर ट्यूसडे को मुझे अलार्म नहीं चाहिए, मैं फिर उसके बाद मैं सीधा ही थर्सडे को अलार्म रखना चाहता हूँ और 2 दिन का। ओके, तो ये बता रहा है ऊपर, आपको दिख जाएगा मंडे एंड थर्सडे। ठीक है, अलार्म रिंगटोन कौन सा रखना चाहते हैं ऑनलाइन चूज़ भी कर सकते हैं आप। लोकल रिंगटोन जैसे मेरे पास ये है, मैं इसको सेलेक्ट करूँगा। वाइब्रेट व्हेन अलार्म साउंड्स, जब अलार्म बजेगा तो आप वाइब्रेशन चाहते हैं नहीं चाहते हैं, यहाँ से आप सेट कर सकते हैं। अलार्म लेवल, अलार्म लेवल का मतलब कि आप अलार्म में क्या दिखाना रखना चाहते हैं, ये आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे अभी लिख देता हूँ लक्ष्य चैनल। ओके, ठीक है। अब मुझे चाहिए कि मैं अलार्म किस समय के लिए रखना चाहता हूँ। जैसे अभी 10:28 हुआ है रात का, तो मैं 2 मिनट का समय रखता हूँ, 2 या 1 मिनट का ही समय रखता हूँ। 10:30 पे हम अलार्म सेट कर देते हैं। 10:30 31 पे रख देता हूँ PM। ओके, अच्छा, ये उतारा है अलार्म इन 2 days 1 मिनट। तो आज हम शनिवार का ही रख लेते हैं, आज का। ओके, अलार्म इन 1 मिनट रख लेते हैं यार, थोड़ा सा चेक हो जाएगा। जैसे ये आप देख रहे हैं
यहाँ से हम इसको काट भी सकते हैं लेवल को, जो आपको लगता है कि ठीक है ये होना चाहिए नहीं होना चाहिए, डिपेंड है आपके ऊपर। मैंने 10:31 पर अलार्म रखा है। यहाँ से आप AM कर सकते हैं, PM कर सकते हैं। AM करेंगे तो अलार्म इन 12 आवर्स, PM अलार्म इन लेस देन 1 मिनट। तो इसको हम सेट कर देंगे, अलार्म सेट फॉर लेस देन 1 मिनट फ्रॉम नाउ। ठीक है, ये हो गया। इसके बाद आप थोड़ा वेट करिए। अब हम वेट करेंगे, अलार्म हमारा बजता है नहीं बजता है, कैसा बजता है, किस लेवल को लेकर बजता है। हमने जैसे सेट करा है लक्ष्य जनरल। दोस्तों आई थिंक 10 सेकंड के आसपास समय हमारे पास है अलार्म बजने के लिए। देखते हैं, हाँ स्नूज फॉर 5 मिनट्स बता रहा है। हमारा अलार्म बजना शुरू हो गया है। मैं टर्न ऑफ कर देता हूँ। आपने देखा कि हमारा अलार्म बज गया है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सो फ्रेंड्स, गुड बाय, गुड नाइट।